Hello learners, welcome back to the channel once again. So आज हम स्टार्ट करेंगे एक सीरीज़ क्लास 12 ज्योग्राफी के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हम टेक्स्ट बुक वाले मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। सो आज हम स्टार्ट करेंगे बुक नंबर 1 फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी चैप्टर नंबर 1 ह्यूमन ज्योग्राफी नेचर एंड स्कोप। नाउ जिसको जिसको इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन देखना है मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके देख सकते हैं। सो आज हम बिना कोई टाइम वेस्ट किए हुए स्टार्ट करते हैं टेक्स्ट बुक्स के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एंड वी आर गोइंग टू सॉल्व इट विथ प्रॉपर एक्सप्लेनेशन। मैं एक्सप्लेन भी करने वाले हूँ। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स डज नॉट डिस्क्राइब ज्योग्राफी। इसमें चार ऑप्शंस हैं ए बी सी डी। ए है एन इंटीग्रेटिव डिसिप्लिन, बी है स्टडी ऑफ द इंटर रिलेशनशिप बिटवीन ह्यूमंस एंड एनवायरनमेंट, सी इज इट सब्जेक्ट टू डुअलिज्म और या डी नॉट रेलिवेंट इन द प्रेजेंट टाइम ड्यू टू द डेवलपमेंट ऑफ टेक्नोलॉजी। देखो अब ज्योग्राफी को कौन सा स्टेटमेंट डिफाइन नहीं करता है? क्या ए? नहीं, ए आंसर नहीं होगा। देखिए ए एन इंटीग्रेटिव डिसिप्लिन, हमें पता है ज्योग्राफी एक इंटीग्रेटिव या इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट है। जैसे ज्योग्राफी आइडियाज़ एंड कंक्लूजन्स ड्रॉ करता है with various physical sciences, natural sciences and social sciences, right? Social sciences subjects जैसे कि history, economics, political science etc. इससे इंटीग्रेट करता है, इंटर रिलेटेड है या इंटरडिसिप्लिनरी है, बिटवीन डिफरेंट सब्जेक्ट्स या आइडियाज़ ड्रॉ करता है। ए एक आंसर नहीं होगा। बी स्टडी ऑफ इंटर रिलेशनशिप बिटवीन ह्यूमंस एंड एनवायरनमेंट। यस, ज्योग्राफी हमें पता है एक ऐसा स्टडी है जो सिर्फ डिस्क्रिप्शन नहीं पढ़ता है, राइट? जैसे कि ज्योग्राफी के टू इम्पॉर्टेंट ब्रांचेस ले लीजिए, फिजिकल ज्योग्राफी एंड ह्यूमन ज्योग्राफी। हमें पता है फिजिकल ज्योग्राफी सिर्फ फिजिकल एनवायरनमेंट के बारे में नहीं स्टडी करता है, या ह्यूमन ज्योग्राफी इज़ नॉट ओनली द स्टडी अबाउट द ह्यूमन फिनोमेना बट ऑल्सो इट स्टडीज द इंटर रिलेशनशिप बिटवीन ह्यूमन्स एंड एनवायरनमेंट। यस, बी आंसर नहीं होगा। इसमें कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो नेगेटिव है वो हमें चूज़ करना है। सी सब्जेक्ट टू डुअलिज्म, ये भी आंसर नहीं होगा, क्योंकि हमें पता है कि ज्योग्राफी में डुअलिज्म एग्जिस्ट करता है। डुअलिज्म इन सिंपल वर्ड्स डिबेट बोल सकते हैं या डिफरेंस इन ओपिनियन इन द स्टडी ऑफ ज्योग्राफी। हमने क्लास 11 में पढ़ा था कि ज्योग्राफी को पढ़ने के लिए बहुत सारे अप्रोचेस आए, सिस्टमैटिक वर्सेस रीजनल, या उसी को हम बोल लें यूनिवर्सल वर्सेस रीजनल, या नोमोथेटिक वर्सेस इडियोग्राफिक। ये सारे डिबेट्स है, या ज्योग्राफी टू ब्रांचेस में टू आइडियलिस्टिक या डुअलिस्टिक, बेटर वर्ड होगा, डुअलिस्टिक अप्रोचेस में बट गया। सी इज़ ऑल्सो नॉट द करेक्ट आंसर। द करेक्ट आंसर विल बी डी, नॉट रेलिवेंट इन द प्रेजेंट टाइम। ये बहुत ही गलत स्टेटमेंट है। ज्योग्राफी आज भी रेलिवेंट है। टेक्नोलॉजिकल चेंजेस जितने आएंगे उतना ज़्यादा ये सब्जेक्ट इवॉल्व करेगा, न्यू इन्वेंशंस, डिस्कवरीज एंड न्यू टेक्नोलॉजी एड ऑन करेगा ज्योग्राफी के न्यू नॉलेज पे। डी इज़ द करेक्ट आंसर। लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 2। अब क्वेश्चन नंबर 2 है विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ सोर्स ऑफ जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन। इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऐसा है जो जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन का सोर्स नहीं है? ए ट्रैवलर्स अकाउंट, ये जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन का सोर्स होता है। जो ट्रैवलर्स डिफरेंट एरियाज़ में जाके ट्रैवल करते हैं एंड वो अपना एक लेट्स से आर्टिकल लिखते हैं या बुक्स लिखते हैं या जो भी लिखते हैं, अकाउंट्स हमें हेल्प करता है या हमें जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन देता है। ओल्ड मैप्स, यस, ओल्ड मैप्स रेफर करके तो हमें पता चलेगा कि अर्लियर मैप्स कैसे बनते थे, कौन सा ऐसा इंफॉर्मेशन कंपाइल किया जाता था। इट्स दैट। अब सी सैम्पल ऑफ रॉक मटेरियल्स फ्रॉम द मून, यस, हमें मून का जियोलॉजिकल कॉम्पोजिशन समझने के लिए रॉक मटेरियल्स जो कलेक्ट किया जाता है वो भी जोग्राफिकल सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। नाउ डी इज़ द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। ये जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन नहीं है। एंशंट एपिक्स जैसे कि माइथोलॉजिकल सीरीज ले लीजिए, रामायण, महाभारत एट्सेट्रा, ये जोग्राफिकल इंफॉर्मेशन के सोर्स नहीं माने जाते हैं। ठीक है, I hope question number 2 is also clear.
अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 3 पे। Question number 3 says, which one of the following is the most important factor in the interaction between people and environment? मतलब people and environment के बीच में कौन सा ऐसा factor important role play करता है इनके interaction में? So is it A, human intelligence, B, people's perception, C, technology, D, human brotherhood? सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो है वो है टेक्नोलॉजी। ये हमने चैप्टर नंबर 1 में पढ़ा है कि टेक्नोलॉजी इवॉल्व होने से जो मैन एंड इन्वायरमेंट का इंटरेक्शन है वो चेंज होते आया है। जैसे डिटर्मिनिज्म के कॉन्सेप्ट में जब टेक्नोलॉजी नहीं था, सोसाइटी प्रिमिटिव था, राइट। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी आया हमें इन्वायरमेंट के बारे में बहुत सारी चीज़ पता चले, हमें नेचुरल लॉज कैसे काम कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कि फ्रिक्शन, राइट, इन्वायरमेंट के फ्रिक्शन के बारे में लोगों को पता चला, तो फ्रिक्शन से टेक्नोलॉजी आया एंड फ्रिक्शन को आज कन्वर्ट करके हम हीट एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। सो ये इंटरेक्शन जो होता है वो टेक्नोलॉजी बहुत ही इम्पोर्टेंट काम और रोल प्ले करता है। ए, ह्यूमन इंटेलिजेंस, पीपल्स परसेप्शन एंड ह्यूमन ब्रदरहुड है, लेकिन इम्पोर्टेंट फैक्टर्स है it's technology, not human intelligence, not people's perception, not human brotherhood. So correct answer is C. Now let's go to the last question of your textbook. Question है, which one of the following is not an approach in human geography? So कौन सा ऐसा अप्रोच नहीं है ह्यूमन जोग्राफी का? Now इसके लिए आप लोगों को वो वीडियो ठीक से देखना पड़ेगा जिन्होंने अभी भी चैप्टर नंबर 1 स्टार्ट नहीं किया है। सो देखो, ह्यूमन जोग्राफी का भी एक हिस्टोरिकल पास्ट है, डिफरेंट फेजेस एंड डिफरेंट अप्रोचेस के थ्रू ह्यूमन जोग्राफी पढ़ा जाता था, राइट। सो इन चारों में से कौन सा ऐसा अप्रोच नहीं है? देखिए, एरियल डिफरेंशिएशन भी अप्रोच है, स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन भी अप्रोच है, एक्सप्लोरेशन एंड डिस्क्रिप्शन भी अप्रोच है। सो सबसे पहला जो अप्रोच था जोग्राफी में वो है एक्सप्लोरेशन एंड डिस्क्रिप्शन, अगर हम इसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करें। उसके बाद है एरियल डिफरेंशिएशन आया, उसके बाद आया स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन। सो अब देखिए, बिटवीन 1950s एंड 1960s एक रेवोल्यूशन आया था इन द स्टडी ऑफ ह्यूमन जोग्राफी, जिसको हम बोलते हैं क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन, ठीक है, जिसमें क्वांटिटेटिव एंड स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स अप्लाई करके जोग्राफी को समझने लगे कि स्टडी चेंज हो गया, क्वांटिटेटिव टेक्निक्स आ गए। तो क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन एक फेज था, ये अप्रोच नहीं था। अप्रोच क्या था? स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन। सो स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन इज अप्रोच। इसके अंदर जो एक फेज आया था, एक रेवोल्यूशन आया था, वो था क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन। सो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर 3 और सी, क्वांटिटेटिव रेवोल्यूशन। सो इतने ही क्वेश्चंस हैं इस चैप्टर में। सो हम अब नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे चैप्टर नंबर 2 एंड उसको सॉल्व करेंगे विथ प्रॉपर एक्सप्लेनेशन। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।